दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मौसम चेंज हो रहा है और अब मौसम चेंज होके इतना आ गया है कि आपको सर्दी, खांसी, जुकाम या सिर दर्द होना बहुत नॉर्मल सी बात है। और दोस्तों, यह नॉर्मल सी बात इतनी ज़्यादा कई बार बढ़ जाती है कि आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ता है और कई बार काफ़ी लंबा चौड़ा बिल आपका बन जाता है। तो दोस्तों, हम चाहते हैं कि आपको इन सब परेशानियों का सामना ना करना पड़े। तो दोस्तों, हम आपके लिए लेके आए हैं कुछ ऐसे पेटेंट घरेलू नुस्खे जिनका आप इस्तेमाल करके अपने जुकाम खांसी से निजात पा सकते हैं, या कुछ एलोपैथिक ट्रीटमेंट या कुछ ऐसे एलोपैथिक दवाइयों के नाम जिनका आप उपयोग करके एक विधिवत तरीके से आप सेवन करेंगे तो आपका जुकाम खांसी चुटकियों में गायब हो जाएगा। दोस्तों, पूरी जानकारी लेने के लिए हमारे इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, जिससे कि आपको कोई भी जानकारी मिस ना हो एवं आप इस वीडियो का भरपूर लाभ उठा सकें। दोस्तों, जुकाम होता क्यों है? जुकाम दरअसल एक वायरल प्रक्रिया है जो कि किसी भी तरह से हमारे शरीर में अगर कोई वायरस एंटर करता है तो हमारा इम्यून सिस्टम एक्टिवेट होकर उसको डिफीट करने के लिए तत्पर रेडी हो जाता है। और जब यही सिस्टम अगर कमज़ोर पड़ जाता है तब हमें जुकाम या खांसी पैदा हो जाती है। दोस्तों, हमारे वातावरण में 200 से अधिक ऐसे वायरस मौजूद हैं जो हमें जुकाम पैदा कर देते हैं, या कॉमन कोल्ड कहें अपन उसको, या एलर्जी पैदा कर देते हैं, जिसकी वजह से हमारी नाक की श्लेष्मा झिल्ली है वो सलाइवा या म्यूकस पैदा कर देती है, जिसकी वजह से जो सीक्रेशन होता है उसे हम कॉमन कोल्ड का नाम दे देते हैं। कई बार यह सेकेंडरी इन्फेक्शन भी हो जाता है, जिसकी वजह से आपको खांसी या आपके सिर दर्द, बदन दर्द भी आपको होने लगता है। तो दोस्तों, इन सब परेशानियों का ट्रीटमेंट आपको चुटकी बजाते ही आपके पास होगा और आप इन सब से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, घरेलू नुस्खे में हम आपको बताएंगे सबसे पहले हल्दी और दूध का सेवन। दोस्तों, आप जानते ही हैं कि हल्दी में एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी होती है। वह दूध के साथ, अगर गुनगुने दूध के साथ अगर आप इस हल्दी और दूध के मिक्स को लेते हैं तो आपका इम्यून सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है और आप जुकाम व खांसी से काफ़ी हद तक राहत पा सकते हैं। दोस्तों, अगले नुस्खे में आप तुलसी के कुछ पत्ते लें, कुछ 2 या 3 काली मिर्च ले सकते हैं, थोड़ा सा अदरक व दालचीनी मिला के आप इस नुस्खे को तैयार करेंगे। और अगर इस नुस्खे को आप सुबह शाम लेते हैं तो आपका चुटकियों में जुकाम राइट हो जाएगा। दोस्तों, ये ऐसे पेटेंट नुस्खे हैं जिनका आप उपयोग करके अपने जुकाम को पूर्णतया ठीक कर सकते हैं। यदि आप यह नहीं करना चाहते तो हम आपको कुछ ऐसी मेडिसिन या कुछ दवाइयों के नाम बताएंगे जिनको आप मेडिकल स्टोर से लेके आप अपने जुकाम को पूरी तरह से ख़त्म कर देंगे। दोस्तों, कॉमन कोल्ड वैसे तो वायरल प्रक्रिया है, इसके लिए कोई अलग से मेडिसिन की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये क्या करती हैं, आपके बॉडी में हिस्टामिन को प्रोड्यूस कर देती हैं। दोस्तों, तो इसके लिए आपको एंटी हिस्टामिनिक टैबलेट लेनी पड़ेगी, जो कि आप सिटर्जिन या लीवोसिटर्जिन ले सकते हैं। किसी भी मेडिकल स्टोर पे इजीली आपको नॉर्मली प्राप्त हो जाएगी, जो कि 1 या 2 रुपए से ज़्यादा कॉस्टली नहीं होती, जिसको लेने से आपका जुकाम ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों, यदि इन्फेक्शन सेकेंडरी है, सेकेंडरी मतलब आपको खांसी भी आ रही है, बदन दर्द, फीवर या सिर दर्द, हाथ पैर में दर्द अगर हो रहा है तो उसके साथ में आपको अन्य दवाओं की ज़रूरत पड़ेगी। वैसे तो दोस्तों, कॉमन कोल्ड या जुकाम आपका 2 से 3 दिन में स्वतः ही ठीक हो जाता है। कई बार अगर यह ठीक नहीं होता तो इसके बाद में आपको कुछ और मेडिसिन लेनी पड़ेंगी। इसके लिए कुछ मेडिसिन मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो मोंटेल्यूकास्ट विथ लेवोसिटर्जिन, ये टैबलेट आपको दिन में सुबह शाम लेनी है। इसके साथ में आपको एजिथ्रोमाइसिन, जो कि एक एंटीबायोटिक है, एक अडल्ट डोज के हिसाब से 500 mg दिन में एक बार। एवं अगर आपकी बॉडी में पेन या बदन दर्द हो रहा है तो आप पैरासीटामोल 1 टैबलेट सुबह, 1 टैबलेट शाम को 500 mg में ले सकते हैं। यदि दोस्तों यही परेशानी बच्चों को भी है तो बच्चों के लिए इसकी मात्रा हम आधी रख सकते हैं। और दोस्तों, कोशिश करें कि 2 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए ये ट्रीटमेंट ना दें, क्योंकि 2 साल से कम बच्चों का ट्रीटमेंट आप अपने डॉक्टर को दिखा के अच्छे तरीके से उसकी जांच करा के दें, जिससे कि आपको इन दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट से नुकसान ना हो। और दोस्तों, खांसी के लिए आपको डेक्सोमेथोर्फिन टैबलेट के नाम से ले सकते हैं, जो कि एंटी कफ के लिए बहुत ही शानदार ड्रग है। आप इसको सुबह शाम लें
दोस्तों सावधानियां में आप याद रख सकते हैं कि आपको कुछ भी ऐसा खाना पीना नहीं है जिसकी वजह से ठंडा से गर्म हो या गर्म से ठंडा हो, क्योंकि दोस्तों मौसम इतना ठंडा है, अगर मौसम के प्रतिकूल आप जाएंगे तो आपको बीमारी होना तय है। उससे बचने के लिए आपको कभी भी अगर कुछ भी ठंडा या मीठा खाते हैं तो उसके तुरंत बाद आपको पानी नहीं पीना है। यदि आपको अगर जुकाम हो जाता है तो इन घरेलू नुस्खे करने के बाद में कोशिश करें आपके गुनगुना पानी पिएं, थोड़ा सा नमक डाल के नमक के गरारे भी करें, जिससे आपका गला खुल जाएगा। एवं आप कोशिश यही करें कि कोई भी तेल चिकनाई की चीज़ आप ऐसी ना खाएं जिसके बाद में आपको पानी पीना पड़े।